हे गाइस, तो मेरा नाम है मनीष और आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल मनीष ज्ञान टेक में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आप सभी लोगों को बताने वाले हैं कि बेसिकली अगर अपने लैपटॉप यहाँ पे गूगल क्रोम में यूट्यूब को ओपन कर रहे हैं एंड वहाँ पे जो कुछ भी अगर अपने सॉन्ग को यहाँ पे प्ले कर रहे हैं या कुछ भी वीडियो आप चला रहे हैं, जो भी उसका आवाज़ है वो यहाँ पे शो नहीं करता होगा। मतलब कि आवाज़ तो आप वहाँ पर फुल रखते होंगे, आपका जो भी स्पीकर है वो भी सही है, वहाँ आवाज़ मतलब कि उसका साउंड जो भी साउंड है वो भी आपने फुल कर रखा है, फिर भी आपका आवाज़ यहाँ पे नहीं आता होगा एंड वो प्रॉब्लम आप लोग को यहाँ पे शो करता होगा। तो आप उस प्रॉब्लम को कैसे यहाँ पे सोल्व कर सकते हैं, चलिए आज के इस वीडियो में हम आप सभी लोग को बताते हैं। बेसिकली जैसे हम क्या करते हैं, गूगल क्रोम को यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। गूगल क्रोम में हम यहाँ पे यूट्यूब ओपन कर लिए। अब आप क्या करते हैं, कोई भी यहाँ पे सॉन्ग को प्ले करते होंगे या सॉन्ग या वीडियो जो कुछ भी आप प्ले करते होंगे, वो यहाँ पे साउंड का प्रॉब्लम यहाँ पे शो करता है, मतलब कि साउंड थोड़ा सा भी यहाँ पे सुनाई नहीं देता होगा। तो बेसिकली आपका जो भी यहाँ पे साइड था वो यहाँ पे म्यूट हो चुका है। तो आप उसको कैसे ठीक करना है, आप लोगों को यहाँ पे ऊपर की तरफ जो भी आपका टैब है उस टैब पे आना है। टैब पे आ जाने के बाद अब आप लोग को इस टैब पे आज कर्सर लाना है, माउस का कर्सर ला लेने के बाद अब आप लोग को माउस का जो राइट बटन है, आप लोग को राइट बटन क्लिक करना है। माउस का राइट बटन क्लिक कर लेने के बाद यहाँ पे जो भी आपका साइट है वो यहाँ पे म्यूट हो गया है, तो आप लोग क्या करना है, यहाँ पे अनम्यूट करना है। यहाँ पे अनम्यूट का ऑप्शन आएगा, अनम्यूट साइट, इस पे आप लोग क्लिक करना है। जब आप अनम्यूट साइट कर देंगे उसके बाद जो भी यहाँ पे वीडियोस को प्ले करेंगे उसके बाद आपका जो भी आवाज़ होगा वो यहाँ पे आवाज़ आना स्टार्ट हो जाएगा एंड जो भी आपका प्रॉब्लम था वो यहाँ पे सोल्व हो जाएगा एंड फिक्स हो जाएगा। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। दोस्तों, अगर जानकारी अच्छी लगी हो, कुछ सीखने को मिला हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।